क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज भारत में है। ये इतना ऊंचा है जो पेरिस के आईफिल टावर से भी ऊंचा है। ये ब्रिज कितने में बना और कितने साल तक टिका रहेगा, चलिए जानते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत में इतनी ऊंची कोई बिल्डिंग भी नहीं है जितना ऊंचा ये पुल है। जहां भारत में सबसे ऊंची बिल्डिंग की ऊंचाई 282 मीटर है, वहीं इस ब्रिज की ऊंचाई 359 मीटर है। ये जम्मू कश्मीर की चिनाब नदी पर बना है, जिसका नाम है चिनाब ब्रिज। इतना ऊंचा होने के बावजूद भी भूकंप का इस पर कोई असर नहीं होता है और 260 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आती हवाओं को झेल सकता है। इसलिए इसकी उम्र काफी लंबी बताई जा रही है, जो आने वाले 120 सालों में भी ऐसे ही शान से खड़ा रहेगा। भारत